प्रिय दर्शक मित्रों, नमस्कार। मैं भानु प्रकाश आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो एक इलायची को छिलके के साथ एक सुई के अंदर लगाकर गैस पर जला लें। जली हुई इलायची को पीसकर चूर्ण बनाएं और 2-2 चपटी इस चूर्ण की 2-2 बूंद शहद के साथ दिन में 4 बार चाट लें। आपको खांसी में बहुत राहत मिलेगी। धन्यवाद।